Namaskar, Adab and Sat Sri Akal. My name is Vinayak Madan and you are watching Do It My Way. So guys, first of all, before starting this video, I would like to thank you for giving me so much love in my previous video. I am so happy with the way the video is giving me the response, right? So this video is for those people who are freshers and they are 10 plus 2, means they are 12th pass. They don't have any degree or any diploma. So if you are 10 plus 2 and if you are looking to be a cabin crew, this video is for you. तो गाइस, जैसे कि आपने थंबनेल तो पढ़ ही लिया होगा कि कौन सी एयरलाइन के बारे में आज बात करूंगा. सो दिस इज द इंडियन एयरलाइन दैट इज स्टार एयर एंड दे आर हायरिंग पैन इंडिया. अगर आप दिल्ली से हो, अगर मुंबई से हो, अगर पटना से हो, अगर कोई भी सिटी से हो इंडिया में, सो दिस वीडियो इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू बिकॉज इंडिया में ऐसी अभी कोई भी एयरलाइन नहीं है जो आपसे कोई एक्सपीरियंस ना मांगे. सो स्टार एयर इज द ओनली एयरलाइन राइट नाउ इन COVID-19 who are not asking for any experience. So if you are a fresher, then please watch it very carefully. So Star is asking for freshers, aspirants of cabin crew to apply. So first let's understand the eligibility criteria, that what they actually require. So 10 plus 2, which I have already told you, no diploma, no graduation, only 10 plus 2. The age is not cleared here, but 18 plus ही होगी जहां तक मुझे लगता है. So next is minimum height is 155 centimeter. पीछे मुझे बहुत इंस्टाग्राम पे मैसेज आ रहे थे कि सर मेरी 157 है and all that. Boss, if you are listening or hearing this or watching this video, then please go and apply for this particular vacancy. Then BMI is 18 to 22. I will also give you the link of Google that how you can check your BMI. At least you have to be minimum of 18 and maximum you have to be 22, right? So next we have to understand that yes, Hindi and English is both very important. Now why Hindi is important? Because इंडिया में ही दिस इज नॉट एन इंटरनेशनल, इसमें कोई इंटरनेशनल फ्लाइट्स नहीं होगी, ओनली इंडिया में फ्लाइट्स होंगी. सो हिंदी इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, राइट? नेक्स्ट, नो विजिबल टैटूज. अगर आपके टैटूज हैं बॉडी में, दिखते नहीं है, सो प्लीज टेंशन मत लीजिए, बिंदास अप्लाई कीजिए. नेक्स्ट, द फोटो नीड्स टू बी अटैच्ड विद द सीवी, मतलब आपकी फुल फोटो and the small photograph. It is very important. They have made it a mandatory, so please make sure. Next we have, अगर आपके पास स्क्रीनर और एफसेक का है, so please आपके पास एडवांटेज होगा, राइट? तो these are the things which are very important. So after knowing the eligibility criteria, what's the most to understand कि अप्लाई कैसे करना है. जैसे कि कतर में बहुत कंफ्यूजन चल रहा था कि कैसे मैसेज नहीं आ रहा, ईमेल नहीं आ रहा आफ्टर अप्लाइंग. सो आई हैव मेड इट वेरी क्लियर कि मैं आपको बताऊंगा कैसे अप्लाई करना है एंड व्हाट इज द ईमेल विच यू विल बी गेटिंग फ्रॉम द स्टार एयर once you apply. So let's jump to the section and learn how to apply. So guys, moreover I've also added the link in the description जिसको आप क्लिक करेंगे एंड सीधा उसी साइट पर जाएंगे जहां पे आपको अप्लाई करना है. So now let's not waste the time. Let's jump to the section and learn properly. So guys, to apply this link will be provided in the description box. So जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो सीधा आप उस पर जाएंगे. तो यही रिक्वायरमेंट्स आप एक बार पढ़ लेना, जो भी आपको मैंने पीछे अभी वीडियो में बताई है, ठीक है? +2 होनी चाहिए, फ्रेशर्स के लिए है, डिग्री कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है? और BMI 18 to 22 होना चाहिए, नो विजिबल टैटूज़ एंड वही चीज़ें हैं, पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज एंड ऑल सेम थिंग्स विच आई ऑलरेडी टोल्ड यू, राइट? अप्लाई पे क्लिक कीजिए, देन यू विल गो टू द पेज. इसमें आप अपनी इन्फॉर्मेशन भरिए, जो भी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन है प्लीज़ फिल इट अप. एक बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब भी आप कोई फॉर्म या एप्लीकेशन फॉर्म भरते हो तो मेक श्योर कि आपका जो भी नेम के साथ या किसी चीज़ के साथ कोई भी, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट नंबर, साथ में स्टार, मीन्स आपको स्टार में इट इज़ मैंडेटरी थिंग दैट येस यू हैव टू पुट समथिंग, मीन्स आप खाली नहीं छोड़ सकते. और जिसमें आपके साथ, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे एरिया ऑफ इंटरेस्ट है, यहाँ पे स्टार नहीं है, सो देयर इज़ नो रिक्वायरमेंट. आपको रखना है तो डालना डाल दीजिए, नहीं डालना तो इट्स योर विश, तो आपको कोई एरर नहीं आएगा. तो
यहाँ पे अपना एक चूज़ फाइल करिए, अपना CV और रेज्यूमे अपलोड करिए एंड मेक श्योर वो फाइल बहुत छोटी हो, ज़्यादा बड़ी ना हो, राइट। एंड मैंने जस्ट आपको इसको सबमिट करता हूँ एंड देन वी विल सी कि आपको क्या ईमेल आता है फ्रॉम द स्टार एयर, राइट। इट्स एन ऑटोमेटेड ईमेल जो कतर एयरवेज में नहीं आ रहा, बट येस यहाँ पर आ रहा है, राइट। लेट मी शो यू दैट। सो गाइस, दिस इज़ अ ऑटोमेटेड मेल विच इज़ कमिंग फ्रॉम स्टार एयर। तो वो कह रहे हैं कि अगर हमें आपकी प्रोफाइल अच्छी लगी, सूटेबल लगी, देन वी विल कॉन्टैक्ट यू। मीन्स आपको ज़रूरी नहीं है कॉन्टैक्ट होगा या नहीं होगा, क्या ईमेल आएगी। सो यू हैव टू कीप योर सेल्फ अपडेटेड विद द ईमेल। आपको बार बार ईमेल चेक करना पड़ेगा, राइट। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। गॉड ब्लेस यू एंड ऑल द बेस्ट।